ये बच्चा है दोस्तों। और अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों और 2 एग्स पड़े हुए हैं, 3 बेबी हैच हो चुके हैं। ये चेक करें, ये अपने हेड को जर्क करता है और एक अच्छी चल रही है। ये चेक करें, ये लव बर्ड का पेयर बैठा हुआ है और इसमें फीमेल ने, ये मेरा एक पेयर है, ये चेक करें। और इसने 2 एग्स दे दिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक है, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से। मैं हूँ आपका दोस्त गुलाम गिलानी। और दोस्तों आज आपके लिए बहुत सी खुशखबरियाँ लेके आया हूँ। सबसे पहले डव और पिजन की खुशखबरी है, दूसरे नंबर पे बजीज पैरट्स की है, तीसरे 2 पेयर के बजीज पैरट्स की है, एक लव बर्ड की है। तो आए चलते हैं सबसे पहले बजीज पैरट की तरफ, फिर लास्ट में डव्स की तरफ। तो सबसे पहला ये नेस्ट बॉक्स है। मैं आज सारों को जितनों की ब्रीडिंग प्रोग्रेस है वो आपको दिखाता हूँ। ये मेरा एक पेयर है, ये चेक करें। और इसने 2 एग्स दे दिए और ये पूरा पेयर बैठा हुआ है। ये मैं आपको दिखा दूँ, ये पेयर है। ये फीमेल चली गई अंदर और ये मेल भी अंदर भाग रहा था तो कैमरे को देख के रुक गया। ये पहला पेयर है। और इसके बाद में चलते हैं दूसरे केज की तरफ। ये लव बर्ड का केज है। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों प्रोग्रेस अच्छी चल रही है। ये चेक करें, ये लव बर्ड का पेयर बैठा हुआ है और इसमें फीमेल ने एग्स दिए हुए हैं और साथ लव बर्ड का मेल, ये जो साइड पे बैठा हुआ ये मेल है और वो फीमेल है। इसको भी बंद कर देते हैं। इसने भी फर्स्ट एग ले कर दिए दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी प्रोग्रेस अच्छी चलने शुरू हो गई। ये मैं आपको यहाँ से फोकस करके दिखाता हूँ। ये पेयर है, ये चेक करें। ये भी मैंने बॉक्स ओपन किया तो जिसकी वजह से फीमेल और मेल दोनों बाहर आके बैठ गए। ये मेरा दूसरा पेयर है। और अब चलते हैं दोस्तों थर्ड पेयर की तरफ। ये मेल बैठा हुआ है और फीमेल बॉक्स के अंदर है, मगर इस मेल को थोड़ा सा लकवा है दोस्तों। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। ये चेक करें, ये अपने हेड को जर्क करता है और एक साइड पे टिल्ट हुआ है इसका हेड। तो ये पुराने लकवे में है दोस्तों। तो इसका जो रिज़ल्ट है वो मैं आपको दिखाता हूँ। इसकी पैटर्न बहुत मज़े का दोस्तों। तो ये मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, यहाँ पे इनका रिज़ल्ट बहुत अच्छा चल रहा है। ये चेक करें, इन्होंने 3 बेबी निकाल ली हैं और 2 एग्स पड़े हुए हैं, 3 बेबी हैच हो चुके हैं। एक छोटा है, 2 बड़े हैं, एक सबसे बड़ा है, एक उससे ही छोटा ये है और थर्ड जो है वो बिल्कुल छोटा सा चुन्नूस है। 2 की आइज़ ओपन हो गई हैं और एक की आइज़ ओपन अभी नहीं हुई। तो इसको बंद करते हैं दोस्तों। और ये फीमेल वापस अंदर भाग गई है, मेल वो ऊपर बैठा हुआ है। ये रहा मेल। अब चलते हैं थर्ड और लास्ट अपनी प्रोग्रेस की तरफ। डव और पिजन की ब्रीड, ये जो इनका बच्चा है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये चेक करें, ये माँ बाप बैठे हुए हैं और इनका बच्चा मैं आपको दिखाता हूँ। ये दोस्तों बैठा हुआ है। ये बच्चा है दोस्तों। और अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट है। बच्चे का हेल्थ भी अच्छी है और माँ बाप खिला रहे भी अच्छे हैं। तो माँ बाप खिला रहे भी अच्छा है दोस्तों और रिज़ल्ट भी अच्छा है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि बहुत अच्छा रिज़ल्ट आएगा। ये माँ बाप अच्छी तरह फीड करा रहे हैं और ये जल्द ही हेल्दी और एक्टिव हो जाएगा। तो इसका जो शेड है दोस्तों, नीचे से ब्लैक माँ की तरह आ रहा है क्योंकि ऊपर से भी ब्लैक ही ग्रे शेड दे रहा है। तो ज़्यादा नीचे से जो है वो माँ की तरह, जिस तरह इसकी माँ है ना, नीचे से प्रॉपर ब्लैक है और टेल ब्लैक है, उस तरह का नीचे से शेड इसका आ रहा है और ऊपर से ग्रे आ रहा है। ये तो अब देखते हैं, ये कंप्लीट बड़ा हो जाए तो फिर समझ आएगी कि ये क्या रिज़ल्ट बनेगा। तो ये दोस्तों आज हमारी प्रोग्रेस थी शेड की। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।
दुआ में याद रखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमन कीजिएगा, बेल आइकन के बटन को लाजमन प्रेस कीजिएगा, क्योंकि आने वाली तमाम वीडियोस आपके लिए बहुत बेस्ट होने वाली है। बहुत सी अभी चीज़ें बाकी हैं जो मैंने आपको दिखानी है, तो अभी सिर्फ उन्हीं पर फोकस किया हुआ था, तो आपके लिए ज़्यादा वीडियोस नहीं बना रहा था। तो उम्मीद है कि आने वाले दिनों में मुझे जो ही टाइम मिलता रहेगा तो मैं आपके लिए प्रॉपर वीडियोस बनाता रहूँगा। ये सिर्फ मैं स्पेसिफिक ब्रीडिंग जो डिटेल आई है वो आपको दिखाने के लिए वीडियो बनाई थी। इसके साथ ही दोस्तों अल्लाह हाफिज़, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, दुआ में याद रखिएगा।